एक बार एक सूखे पड़े जंगल में सभी जानवर बहुत भूखे थे। तालाब सूख चुका था और खाने को कुछ नहीं बचा था। उसी जंगल में एक दयालु हरा तोता रहता था। एक दिन उसने दूर नदी में जाकर मछलियां पकड़ी। वह उन्हें आग पर सेंक कर सबके लिए खाना बनाने लगा। भूखे खरगोश, हिरण, बंदर और छोटे पक्षी सब उसके पास आए। तोते ने मुस्कुराकर कहा, जब हम सब एक दूसरे की मदद करते हैं तभी जंगल खुश रहता है। और उस दिन से जंगल में प्रेम और दोस्ती की खुशबू फैल गई। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें।